हेलो दोस्तों, मैं जिग्नेश आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे वीडियो में। दोस्तों, आप सभी का गणेश उत्सव बढ़िया रहा होगा। आप सभी ने विसर्जन बड़े प्यार से किया होंगे, विदाई भी नमी आँखों से दी होगी। दोस्तों, आज मैंने वीडियो बनाना नहीं था, बस एक दोस्त ने बोला कि उसको कैसे पता चले कि उसकी फीमेल एज पे है। मैंने जब बोला ना कि वो मैं फीमेल एज पे थी कि बेडिंग पे थी, मीटिंग कर रही थी, तो बड़े बच्चे को जो बच्चा था बड़ा उसको मार डाला। तो उसको ने बोला कि एज पे आपको कैसे पता। दोस्तों मैं बताऊँ कैसे पता चलता है कि फीमेल एज पे है। दोस्तों, ये ग्रीन है, फीमेल है, और जो ब्लू कलर का है वो नर है। दोस्तों, ग्रीन सॉरी में दोस्तों, फीमेल जब एज पे होती है ना, तब पीछे का भाग होता है जो फॉर्म करने का है, वो उसकी फूल जाती है। कहते हैं ना, दर्द बॉल जैसा हो जाता है राउंड। अभी फीमेल अंदर है। मैं आपको दिखाता हूँ कि वो कैसे, मैं दूर जाऊँगा तो बाहर निकलेगी, तो मैं आपको बताऊँगा तो कैसे दिखता है। दोस्तों, मैं एक बेबी मर गया तो मैं अक्सर हूँ, बस क्या करें, मरना तो सभी को है एक दिन। कुछ लोग आज मरेंगे, कुछ लोग कल मरेंगे। ये तो ऊपर वाले के हाथ में है कि वो कब मरेंगे, कैसे मरेंगे। लिखा है वो तो होना ही था। मैंने तो बहुत कोशिश की बचाने पर। मैंने सोते बेबी के लिए ये खुद सावे रखे है। दोस्तों, तो आपने पता है, तो देखिए एक अब जो नीचे पड़ा है वो ओनली कान वो बाजी नहीं है, उसके फोफे ही है, बाकी सब इस बर्तन में है। मैंने आज सुबह ही पानी का बर्तन साफ करके भरा है। नो, मैं डेली साफ करता हूँ, पर 2 दिन से मैं काम से बिजी था, तो 2 दिन के बाद किया है, मगर केस साफ करना बाकी है। दोस्तों, आपको फीमेल को दिखाओ तो देखना कि वॉश में कैसे वो आपका पैर हो सके तो मैं आपका मेरे हाथ में लेके बताता हूँ। बट वो फीमेल काटती बहुत है। छोटा बेबी है। अब दोस्तों तो देखिए थे कैसा हो जाता है। देखिए कैसा हो गया, देख रहे हैं ना, तो बोल जितना ऐसा भी नहीं है। दोस्तों, ऐसा भी नहीं थी। अभी मेरी फीमेल मेरे हाथ से सटक गई है, बस मैंने फिर से पकड़ लिया है। दोस्तों देखिए, ऐसा भी नहीं है। ऐसा भी होती तो वाइट कलर की, मगर ये पिंक है। ओके, मैं उसको अंदर छोड़ देता हूँ, वो परेशान हो गई है। ये छोटा बेबी है, अभी जिंदा है। दोस्तों, मैं उसको 2 दिन रखूँगा, बाद में जब पैर एज देंगी फीमेल, तब उसको निकाल दूँगा बेबी को। ये देखिए, ये पूरा फीमेल, बस एक बच्चा मर गया। दोस्तों, मैंने ये कापड़ भी रखा है। आपने देखा कि मैंने कापड़ रखा है, मगर दोस्तों कापड़ क्यों रखा है मैं आपको न्यू वीडियो में बताऊंगा। बट अभी तो मुझे वही बताना था कि बेबी क्या सॉरी फीमेल एज पे कैसे होती है, वो कैसे दिखती है, आपको कैसे पता चलता है कि वो एज देंगी। दोस्तों, ये वीक में एज देंगे। अब कितने एज देगी ये तो पता नहीं, बट अब मैं ख्याल रखूँगा कि वो अपने बच्चे को नुकसान न करे। दोस्तों, मैंने जब बेबी को देखा ना, बहुत दर्द हुआ था, बहुत परेशान। अभी तो मैं फीमेल वाले
मुझे कह रहे हैं कि आप उसको दे दो या खुले आसमान में छोड़ दो, बट मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैं रहने दूँगा। वो वो बोलते रहते हैं सब। अब देखिए कितने मैं वो मीटिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ। दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ कि आप सबने मेरी वीडियो पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं। बट आप लाइक बहुत कम करते हैं, देखते हैं ज़्यादा कम लाइक करते हैं। दोस्तों, ये देखिए फिर मैं कैसे देख रही है, मोटी सी हो गई है अभी तो। देखिए जी, तो प्लीज़ मेरी एक आप सभी को एक विनती है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब क्या मुझे और आपको एक साथ जोड़ने का माध्यम है। आप सब्सक्राइब करेंगे, मैं वीडियो बनाऊंगा, अपलोड करूंगा तब और डायरेक्ट आप तक पहुँच जाएंगे। आपको सर्च करना या ढूंढना नहीं पड़ेगा। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। दोस्तों, न्यू वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा न्यू इन्फॉर्मेशन। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।